क्या आप खांसी और बलगम से हो परेशान? तो आज हम बात कर रहे हैं एम्ब्रोडिलेज सिरप के बारे में, जो कि एक कफ सिरप है जो कि 2 दवाओं के कॉम्बिनेशन से मिलके बना हुआ है। एम्ब्रोक्सोल 15 एमजी में और सल्बुटामॉल 1 एमजी में प्रेज़ेंट होता है। इसमें एम्ब्रोक्सोल जो है वो बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है और सल्बुटामॉल जो है वो साँस की नली को खोलता है, जिससे साँस लेने की दिक्कत और साँस फूलने की समस्या और खाँसी से आराम मिलता है। कुछ साइड इफेक्ट ये शो कर सकता है, जैसे नींद आना, चक्कर आना, उल्टी आना जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एरिस्टो फार्मास्यूटिकल का ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। 39 रुपए में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।